कल रात को iPhone 16 और 16 Pro Max की अनबॉक्सिंग करते वक्त मुझे याद आया क्यों ना आपको अपने फोन्स के खजाने से वो iPhones दिखाऊं जो मैंने पिछले 6 सालों में खरीदे हैं। ये है iPhone 11, 12, 13, 14, 14 Plus, 13 Pro Max, 15, 15 Pro Max। तो चलो देखते हैं सबसे पहले कौन सा ऑन होता है। फाइनली iPhone 13 जीत गया और ये 16 Pro Max तो लास्ट में बूट होकर सबसे हार गया। तो अब देखते हैं सबसे पहले कौन सा टूटता है। वाओ, इनमें से तो कोई भी iPhone नहीं टूटा। एंड फन फैक्ट ये सारे iPhones वाटर प्रूफ हैं, जिनकी गीली होने के बाद भी ये सब्सक्राइब करते हैं।